आदाब, नमस्कार। मैं वसीम अख्तर और आप देख रहे हैं द लीडर हिंदी। सावन माह चल रहा है, इस बीच एक बड़ी कार्रवाई हुई है। मांस पर प्रतिबंध लगाए जाने के बावजूद एक रेस्टोरेंट संचालक चिकन की बिरयानी बेच रहा था। मामला हिंदू संगठनों के जरिए पुलिस तक पहुंचा। पुलिस ने जांच की और इस बात की पुष्टि होने पर कि शिकायत सही है, पुलिस ने बड़ा एक्शन किया है। रेस्टोरेंट संचालक सलमान को हिरासत में ले लिया है। उसका बेहड़ी थाने के इलाके में पुराने रोडवेज बस स्टैंड के पास रेस्टोरेंट है। उसे हिरासत में लेने के बाद वहाँ बुलडोजर भी पहुँच गया। सीओ बेहड़ी और प्रशासनिक अधिकारियों की देखरेख में बुलडोजर से रेस्टोरेंट के बाहर टीन शेड को तोड़ दिया गया है। इस दौरान मुख्य मार्ग पर भारी भीड़ इकट्ठा हो गई थी। पुलिस ने भीड़ को वहां से हटा दिया और कार्रवाई के बाद बुलडोजर को वापस भेज दिया गया है। ये भी बताया जा रहा है कि रेस्टोरेंट संचालक पर मुकदमा दर्ज किया जाएगा, इसलिए कि मुख्य मार्गों पर जहां से कांवड़ यात्रा निकल रही है वहां मांस और मांस से बने खाने की बिक्री पर रोक लगा दी गई थी। लेकिन इसके बावजूद रेस्टोरेंट संचालक ने चिकन की बिरयानी बेचनी शुरू कर दी और इस बात को लेकर उस पर बड़ा एक्शन हो गया है। अगर हम सावन की बात करें तो सावन में ही इस बार आला हजरत का उर्स आया है। सावन में मांस पर प्रतिबंध को देखते हुए दरगाह आला हजरत के प्रमुख मौलाना सुभान रज़ा खान सुभानी मियाँ की तरफ से ये ऐलान कर दिया गया था कि इस बार मांस के खाने में लंगर का इस्तेमाल नहीं होगा। उनकी अपील को माना भी गया है। तमाम लंगर कमेटियों ने मांस से बना खाना नहीं बनवाया है। यहाँ तक कि मोहल्लों में जो लंगर हो रहे हैं वहाँ भी अभी तक ऐसी कोई शिकायत नहीं है। वहाँ भी मांस के बजाय पनीर की बिरयानी बनवाई जा रही है। इसी तरह से दाल सब्जी पूड़ी तो कहीं छोले भटूरे चल रहे हैं। ये सब इसलिए किया गया है कि आला हजरत का उर्स और सावन माह में किसी तरह सौहार्द में खलल नहीं पड़े। दरगाह प्रमुख मौलाना सुभान रज़ा खान सुभानी मियाँ के इस फैसले को सराहा भी गया है। व्यापार संगठनों की तरफ से उनका आभार जताया गया है। लेकिन जिस तरह से बेहड़ी में मामला संज्ञान में आया कि चिकन की बिरयानी बेची जा रही है, तब पुलिस हरकत में आ गई और बड़ी कार्रवाई कर दी है। इनके को बना रहा है यार।